हेलो दोस्तों, मैं हूँ जाहिद खान। आपको आज कैनन G2000 प्रिंटर कैसे इंस्टॉल करना है इसको दिखाने जा रहा हूँ। तो चलिए आगे देखते हैं कैसे इंस्टॉल करते हैं हम, और इसका सॉफ्टवेयर भी कैसे इंस्टॉल करना है उसका वीडियो हम आगे अपलोड देंगे। तो आप हमारा चैनल पे रहिए और हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए। तो चलिए आगे देखते हैं कैसे इंस्टॉल करना है। ये कैनन का प्रिंटर है, ये मॉडल नंबर है G2000। इसका पूरा वीडियो हमने नहीं बनाया, और पहले वीडियो बनाने का याद ही नहीं था, इसलिए तो बाद में जब याद आया तो हमने वीडियो किया। पहले वो इंक है ना, ब्लैक इंक, और ये YCM, इसका ये बोतल है, खाली बोतल। हमने जब डाला था उसका वीडियो नहीं बनाया, तो उसके लिए सॉरी। तो आप जब इसका बारे में जानना चाहिए तो प्रिंटर जब किनेगा, आप प्रिंटर के पास ही रहेगा तो आप अपने आप समझ पाएंगे। तो ये 4 बोतल है, इसके 4 कलर है, ये प्रिंटर में डालना पड़ता है। ये CD है इसका, इसमें सॉफ्टवेयर है उसका। तो चलिए प्रिंटर के अंदर ये इसका खोलने के बाद यहाँ पे ब्लैक इंक डालना है। इसका नाम दिया है BK। BK का फुल फॉर्म हम नहीं जानते, और कंपनी जानते हैं, इसलिए दिया है। तो उसमें ब्लैक डालना है। उसके बाद यहाँ पे 3 कलर दिया गया है, एक C, एक M, एक Y। Y का मतलब येलो, M का मतलब और रेड वाला होता है मैग्नेटिज्म, और C का मतलब साइज नीला वाला कलर। तो उसमें बोतल का ये जो मुखा है उसको खोलने के बाद वहाँ पे डाल सकते हैं आप। तो हम पहले से डाल दिया, उसका वीडियो हम नहीं बनाया, तो उसके लिए सॉरी। तो आगे चलते हैं। उसके बाद हमने कार्डिस लगाया, तो कार्डिस को हम देख रहा है कैसे खोलना है, कैसे लगाना है। थोड़ा वेट कीजिएगा, हम देख रहा है। अंदर में गया है तो अपने ही आएगा, उसका खींचने पड़ेगा थोड़ा, और लाइन देने से वो अपना लाइन देने से आ जाएगा। तो फिर से अंदर गया, चला गया, लेकिन इसका से तो खोलना पड़ेगा। तो इसका हम आगे से प्रिंटर ऑफ करके फिर निकला। तो चलिए, ये वाला जो देख रहे हैं हम खोल रहे हैं, ये ब्लैक, B फॉर ब्लैक। तो ये ब्लैक काड़ी से इस पे एक ही वो होल पाइप से जो इंक आता है, ब्लैक इंक आता है, उधर से जा रहा है। और ये C का कलर काड़ी से इसमें 3 होल है, इसमें 3 कलर आता है और पाइप से। तो ऐसे करके फिटिंग करना है। तो हमने ब्लैक को फिर से दिखा देता है। तो चलिए
इसको फिटिंग करने के बाद ये इसको नीचे से उसमें 2 लॉक है, उसको दबाना पड़ेगा, तो उसके बाद फिटिंग हो जाता है। तो चलिए हम फिटिंग करके देखें। तो अभी इसका टेस्ट करेंगे हम अभी, जेरॉक्स होता है क्या नहीं। वो कलरिंग करेंगे हम, ब्लैक नहीं, ब्लैक कलरिंग होता है तो ब्लैक भी हो जाएगा। इंस्टॉल हो गया है क्या नहीं, इसका टेस्ट कर रहा है। तो चलिए आगे देखते हैं। तो दोस्तों थोड़ा वेट कीजिएगा, क्योंकि इंस्टॉल होने में थोड़ा टाइम लगता है, उसके लिए घबराए मत। 10-15 मिनट तो लगेगा। तो हम वीडियो उतना ज़्यादा लंबा नहीं किया, लेकिन अब जब इंस्टॉल करेंगे तो घबराइए मत, क्योंकि टाइम लगता है इंस्टॉल होने में। 15-20 मिनट टाइम लगता है। उसका जो स्टॉप वाला बटन है, सब फिटिंग करने के बाद तो स्टॉप वाला बटन उसका 5 सेकेंड 10 सेकेंड दबाना पड़ेगा। उसके बाद इंस्टॉल शुरू हो जाएगा अंदर से वो सब चीज़ का, प्रिंटर का। और टाइम तो लगेगा, उसके लिए घबराए मत। तो ठीक है, कीजिएगा। हम देख रहे हैं मॉक इंस्टॉल हुआ कि नहीं, प्रिंट होता है कि नहीं। तो हमारा चैनल अभी नया है, आप हमारा चैनल पे नया है तो प्लीज़ हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए और हमारा साथ जुड़िए, हमारा साथ रहें। और चलिए प्रिंट हमने प्रिंट किया, तो कलरिंग भी दिया था, तो कलरिंग आया है। तो ओके।